खांसी के मुफीद टोटके। खांसी दूर करने के लिए रोजाना 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर सुबह शाम और दोपहर 3 या 4 दिन या 5 दिन तक इस्तेमाल करें, बहुत फ़ायदा होगा। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो 3 स्टार देकर सपोर्ट ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।